से 400 ग्राम तक होती है। नवजात जो शिशु जन्म लेते हैं उसका जो ब्रेन का जो वजन होता है वो वजन होता है 370 से 400 ग्राम तक होता है। फिर आपका नेक्स्ट कि मानव मस्तिष्क का वजन शरीर के वजन का 2% भाग होता है। मान लीजिए कि मानव के शरीर का कितना प्रतिशत वजन है, 100%, उसमें से 2% जो होता है मस्तिष्क का वजन होता है। कितना होता है? 2%। हो गया, इसमें देखिए तो